Hello my dear students, so I hope you have watched my previous video in which I have started covering new topics from in chapter end of biopolarity. Now let me make you clear that which topic we are covering today. Earlier it was part of third chapter, page number, it's at page number 33 and 34. Whether this chapter is not in your syllabus now, but these two topics, unipolar world and Gulf War, these two are from your third chapter, but included in second. Now, why it's being done? See, the name of the chapter is End of Bipolarity. Means here we discuss the disintegration of Soviet Union. So likewise, it's very connected topic. When it was disintegrated, so obviously unipolar world. And Gulf War is also related. Let me explain you. Everything will be clear to you. Let's come to the first topic under this. Unipolar world. US hegemony. Hegemony ko agar main hamari language mein bolu, to it means dominance, dadagiri, ya jahan hum chahte hain ki hamari hi suni jaye, ya usi ko sabhi follow karte ho. So that's called hegemony. Right? So, US hegemony did not emerge in 1991. Usually, I and so many teachers are saying that we entered in unipolar world, we entered in unipolar world. Yes, formally it is true, but US hegemony has not started in 1991. It was already going on when there was end of Second World War. At that time it began actually. It revealed in 1945. Attack on Hiroshima and Nagasaki. If you remember, while explaining this portion, I told you that it was not, critics say it was not required Japan ko darane ke liye Nagasaki aur Hiroshima pe jo bomb fenke gaye the, uski zarurat nahi thi. Because it was clear that Japan is going to surrender. Ye clear tha. But after that he attempt ki gayi. To iska ek hi reason tha. US wanted to show its supremacy. This is also obviously a part of hegemonic status, right? So it became clear much later that the world was in fact living in a period of hegemony. Whether there were two superpowers, but anywhere on our culture, on our eating habits, on our the way we are wearing, all these were getting influenced from US. ठीक है, तो ये हम ऑलरेडी एक्सपीरियंस कर रहे थे. सो इन्फ्लुएंस ऑफ यूएस कैन बी रियलाइज्ड इन ऑल फील्ड्स ऑफ लाइफ. फूड, हम आज क्या खाना पसंद करते हैं, पिज्जा, बर्गर, फास्ट फूड, ये चीजें हमारी जिंदगी का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन गई हैं. इट इज नॉट एक्चुअली आवर कल्चर, ये हमारा कल्चर तो है ही नहीं. सो इट इज एक्चुअली इन्फ्लुएंस ऑफ यूएस. क्लोथ्स, जीन्स, ठीक है, हम सभी पहनते हैं. So it is also part of our culture. We have accepted it. Why? Because US culture is influencing us in each and every field of life. Soch maybe, right? As soft power, as hard power, har jagah hume ye impact kar raha hai. So it's about unipolar world. How much you require to study at in this class, that much only I'll explain. Okay? Explanation is endless. But I will try to cover that that much only which is required for you. So Gulf War, it's also very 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 important, I should say. In August 1990, Iraq invaded Kuwait. ठीक है, ये जो area था ना, ये Gulf area बोलते हैं. That's why it's called, the name is. तो Iraq ने Kuwait को invade किया, उसको control में लेने की कोशिश की, attack किया, right? 1990. ड्यूरिंग कोल्ड वॉर पीरियड, राइट? तो कहीं ना कहीं चीजें काफी लिंक्ड है. देन डिप्लोमेटिक अटेम्प्ट्स फेल टू कन्विंस इराक टू क्विट फ्रॉम दिस एग्रेशन. बाकी कंट्रीज ने इराक को की एक्टिविटीज को कंट्रोल करने की कोशिश की. इराक ने एक्चुअली ये किया क्यों? ऑयल रिसोर्सेस. सो लाइकवाइज अदर कंट्रीज टोल्ड इराक नॉट टू डू इट. उनको उनको कन्विंस करने की इराक को कोशिश की गई, बट ये सभी फेल हो गया बिकॉज इराक नहीं माना. आप कह सकते हैं यूएन मैंडेटेड द लिबरेशन ऑफ कुवैत बाय फोर्स.
यूएन यूनाइटेड नेशंस जो एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने इसको कहा कि अब हम इसको लिबरेट कराएंगे विद द हेल्प ऑफ फोर्स। फोर्स यूएन एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, आपको पता है इसमें बहुत सारी कंट्रीज इसकी मेंबर है। तो दे प्लान, ये भी एक ड्रामेटिकल था। ड्रामेटिकल कैसे था? मीन्स अगर एक कंट्री ने दूसरी कंट्री पे अटैक किया तो नाउ अदर्स विल स्टैंड, सो मेनी कंट्रीज विल स्टैंड फॉर दैट कंट्री। एक बड़ी ड्रामेटिकल सिचुएशन में ये डिसीजन हुआ। यूएस प्रेसिडेंट जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश कंसीडर्ड इट एमरजेंस ऑफ न्यू वर्ल्ड ऑर्डर इन विच अदर कंट्रीज मिलके वो इस चीज को रोकेगी। ठीक है, यू नीड टू लर्न ऑल दीज फॉर ऑब्जेक्टिव राइट इवन। देन अ मैसिव कल्यूशन फोर्स ऑफ 6,60,000 ट्रूप्स फ्रॉम 34 कंट्रीज फॉट अगेंस्ट इराक एंड डिफीटेड इट। मतलब कितना इन डिफरेंट सिचुएशन है जहां एक कंट्री के लिए इतनी सारी कंट्रीज फाइट कर रही हैं। ठीक है, तो इस चीज को ही, इसी वॉर को, द वे दे हैव टुक दिस डिसीजन एंड फॉट अगेंस्ट इराक एंड डिफीटेड इज कंसीडर्ड एज गल्फ वॉर। राइट, यू नीड टू लर्न इट। नाउ हियर आई एम कनेक्टिंग दीज टू टॉपिक्स, नाउ यूएस हेजेमनी और यूनिपोलर वर्ल्ड। हाउ, अगर हम कहें यहां यूएन, ठीक है, बट मेन एक्चुअली डिसीजन वॉज टेकन अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ यूएस। हाउ, आउट ऑफ दीज फोर्सेस 75% फोर्सेस वर फ्रॉम यूएस। इन डिसीजन मेकिंग इट वॉज यूएस दैट इट एक्चुअली यू मे से इनकरेज, या ऐसी सिचुएशन यूएन में बनाई गई, द नेम ऑफ यूएन इट हैपेंड, क्योंकि ये यूएस की विश थी। देन दिस यूएन ऑपरेशन इज कॉल्ड ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। तो ये आपको याद करना है, ठीक है, ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। देन इराकी प्रेसिडेंट सद्दाम हुसैन, हु वाज ऑटोक्रेटिक रूलर, कॉल्ड इट द मदर ऑफ ऑल बैटल्स। व्हाई? बिकॉज ये पहली ऐसी वॉर थी जिसमें इट इज कंसीडर्ड एज स्मार्ट वॉर, कंप्यूटर वॉर, वीडियो गेम वॉर, जिसमें टेक्नोलॉजी बहुत ही अच्छे से यूज हुई। और टेक्नोलॉजी का जो गैप था बिटवीन दीज कंट्रीज एंड यूएस, वो बहुत अच्छे से रिवील हो गया। उस गैप ने ये रिवील किया कि कैसे यूएस टेक्नोलॉजिकली एंड इन अदर थिंग्स कितना एडवांस है और बाकी कितने ज्यादा वीक है इन दैट केस। एंड मोर इंटरेस्टिंगली, अगर मैं आपको अभी ये बताऊं कि इस वॉर में 75% फोर्सेस की सपोर्ट यूएस ने की, बट आफ्टर दैट यूएस ने इस वॉर से प्रॉफिट गेन किया। है ना इंटरेस्टिंग? कैसे? इसको लाइव टेलीकास्ट करा के इन डिफरेंट कंट्रीज पीपल वर वॉचिंग दिस, कैसे एक यूएस का बॉम्ब गिरता है और इतनी तबाही हो जाती है। मींस ये जिस तरह इस बहुत सारी कंट्रीज में दिखाया गया, इससे भी यूएस मेड मोर प्रॉफिट्स फ्रॉम दिस वॉर बाय टेलीकास्टिंग इट। तो इसका प्रॉफिट हुआ यूएस को। ऑल ओवर द वर्ल्ड पीपल वर वॉचिंग इट ऑन द टीवी, राइट? तो इससे यूएस ने बहुत ज्यादा कमाई भी की। तो ये भी आप ये कहेंगे कि बहुत ज्यादा सोच, बहुत ज्यादा लंबी बड़ी होने का इम्पैक्ट हमें अब दिख रहा है कि यूएस ने अपने आप को कितना डेवलप किया और बाकी कंट्रीज क्या कर रही हैं। विद इन फ्यू विद इन जस्ट सम टाइम एवरीथिंग हैपेंड एंड इन फेवर ऑफ यूएस। यूएस द वे इट वांटेड वैसा ही वर्ल्ड में हुआ, कंट्रीज इकट्ठी हुई, इन ये सब किया गया, राइट? तो आई होप यू अंडरस्टूड। और अगर आपको ये टॉपिक रीड करना है, पेज नंबर 34, थर्ड चैप्टर, विच इज नॉट इन योर सिलेबस, बट दीज टू टॉपिक्स आर देयर इन योर सिलेबस। आई होप यू अंडरस्टूड, एंड प्लीज इफ यू अंडरस्टूड, शेयर माई वीडियोज विद दोज हु कैन बी बेनिफिटेड। थैंक यू सो मच।